आप देख रहे हैं अल्फा डिफेंस हिंदी में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारतीय वायुसेना की एक मिसाइल सिस्टम के बारे में। कल इंडियन एयरफोर्स की तरफ से एक स्टेटमेंट आया था जिसमें बताया गया था कि एक एयरक्राफ्ट के ऊपर से एक एयर स्टोर गिरा है जिससे जान माल का कोई भी नुकसान नहीं हुआ। इसको लेकर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से इंक्वायरी के आदेश दे दिए गए हैं, लेकिन उसी स्टेटमेंट को दोबारा से रिपीट करने के अलावा इंडियन मीडिया की तरफ से बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन पब्लिक में शेयर नहीं की गई थी। इंडियन एयरफोर्स के स्टेटमेंट में स्टोर के बारे में बहुत ज्यादा जानकारी नहीं दी गई थी और मेन स्ट्रीम मीडिया की तरफ से भी यहाँ पर किसी भी तरीके का फॉलोअप नहीं किया गया था। यही कारण था कि हमारी टीम की तरफ से इस मिसाइल सिस्टम के बारे में जानकारी एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश की गई और सबसे पहले हम लोगों ने आर्टिकल करके आप सभी के साथ में इन्फॉर्मेशन शेयर की थी कि जो एयर स्टोर वहां पर गिरा है वो रैम्पेज मिसाइल सिस्टम था। देखिए, आमतौर पर फाइटर जेट्स के पायलट्स के ऊपर जो भी चीज माउंट की जा सकती है, चाहे वो ड्रॉप टैंक हो, बॉम्ब हो, मिसाइल सिस्टम हो या दूसरे तरीके के वेपन सिस्टम्स हो, इन सभी को एयर स्टोर कहा जाता है। पास्ट में हम लोगों ने कई बार देखा है कि ड्रॉप टैंक्स कई बार गिर जाते हैं और शायद इसी वजह से मेन स्ट्रीम मीडिया की तरफ से इसके ऊपर फॉलो अप नहीं किया गया था। हालांकि जब हम लोगों ने ये चीज क्लियर कर दी थी कि मिसाइल सिस्टम रैम्पेज मिसाइल सिस्टम थी, तो कई लोगों की तरफ से कहा जा रहा था कि ये एक इजरायली मिसाइल सिस्टम है और भारत में आमतौर पर नॉइस तब होती है जब वेपन सिस्टम भारत में विकसित हो। इन शॉर्ट, इन लोगों की तरफ से कहा जा रहा था कि क्योंकि इस एक्सीडेंट के दौरान जो मिसाइल सिस्टम थी वो इजरायली मिसाइल सिस्टम थी, इसी वजह से भारत में किसी भी तरीके की नॉइस नहीं हुई है। अगर ये मिसाइल सिस्टम इंडिजिनस होती तो नेचुरली यहाँ पर ज्यादा नॉइस होती। आप वैसे कमेंट सेक्शन में हम लोगों को जरूर बताइएगा कि आपका मानना क्या है। वैसे अगर रैम्पेज की बात की जाए तो ये इजरायली ओरिजिन की मिसाइल सिस्टम है और जब भारत और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ चल रहा था तब इस मिसाइल सिस्टम को अक्वायर किया गया था। ये एक एयर लॉन्च क्वासी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है या कहे एयर लॉन्च आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम है जो स्टैंड ऑफ रेंजेस से हाई वैल्यू टारगेट्स को न्यूट्रलाइज करने के लिए यूज की जा सकती है। प्रैक्टिकली कम्युनिकेशन हब, एमिनेशन डिपो, रेडार स्टेशंस और दूसरे हाई वैल्यू टारगेट्स के लिए ये एक टेलर मेड सॉल्यूशन है। माना जाता है कि इस मिसाइल सिस्टम की रेंज 150 किलोमीटर से लेकर 300 किलोमीटर तक की है और ये डिपेंड करता है लॉन्च व्हीकल की स्पीड और एल्टीट्यूड के ऊपर। इस इंसिडेंट के दौरान भारतीय वायुसेना के एक Su-30 MKI के ऊपर रैम्पेज मिसाइल सिस्टम माउंट की गई थी और आइडिया था कि राजस्थान में पाकिस्तान से सटे बॉर्डर के करीब यहाँ पर एक सॉर्टी की जाए। इस सॉर्टी के दौरान आइडिया था कि पोखरन रेंज के ऊपर जो एक टारगेट बनाया गया था उसके ऊपर इस मिसाइल सिस्टम को मारा जाएगा और प्रैक्टिकली आप मान सकते हैं कि यहाँ पर इस मिसाइल सिस्टम को टेस्ट करने की कोशिश की जा रही थी। हालांकि रैम्पेज भारतीय वायुसेना के Su-30 MKI के साथ में ऑलरेडी इंटीग्रेटेड है और उस हिसाब से ये एक ट्रेनिंग सॉर्टी हुई। हमारी टीम ने जब इस पूरे इंसिडेंट को समझने की कोशिश की तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में मौजूद हमारे सोर्सेज की तरफ से बताया गया कि ये मिसाइल सिस्टम लॉन्च की जानी थी लेकिन ये मिसफायर हो गई थी और नेचुरली मिसफायर होने के बाद में ये मिसाइल सिस्टम पोखरन रेंज के काफी करीब गिरी है। इस वजह से यहाँ पर जान माल का किसी भी तरीके का नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी भारतीय वायुसेना की तरफ से इंक्वायरी के ऑर्डर्स दे दिए गए हैं और इस इंक्वायरी के दौरान पता करने की कोशिश की जाएगी कि ये मिसाइल सिस्टम क्यों मिसफायर हुई, यहाँ पर किस सब सिस्टम में माल फंक्शन हुआ और क्या इस पूरे इंसिडेंट में किसी भी तरीके का ह्यूमन एरर है, जिसके बाद SOP को फर्दर रिफाइन किया जाएगा। वैसे बाय डेफिनेशन क्वासी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम बहुत ज्यादा रिलायबल मिसाइल सिस्टम वैसे भी नहीं होती हैं और हम लोगों ने पास्ट में यूजेज के दौरान देखा है कि लगभग 80% ही मिसाइल सिस्टम लॉन्च होती हैं। पास्ट में एक ऑपरेशन के दौरान मिडिल ईस्ट की एक रीजनल पावर की तरफ से जो अपनी मिसाइल सिस्टम लॉन्च की गई थी, वहां पर केवल 60% मिसाइल सिस्टम ही लॉन्च हुई थी और बहुत सारी मिसाइल सिस्टम अपने टारगेट के पहले ही गिर गई थी। वैसे अभी तक रैम्पेज के बारे में जितनी भी इन्फॉर्मेशन पब्लिक है उसमें एटलीस्ट ये नहीं कहा गया है कि यह मिसाइल सिस्टम रिलायबल नहीं है, लेकिन इसको लेकर ज्यादा डिटेल्स तभी सामने निकल कर आएंगी जब ये इंक्वायरी कंप्लीट होगी और हम लोगों को पता चलेगा कि इस मिसफायर के पीछे कारण क्या था। फिलहाल के लिए इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही, लेकिन इस स्टोरी को हम लोग फर्दर फॉलो करते रहेंगे। हालांकि आमतौर पर इंक्वायरी की रिपोर्ट पब्लिक होती नहीं है, लेकिन ये चीज हम सभी जानते हैं कि धीरे धीरे इस तरीके की इन्फॉर्मेशन छन छन के बाहर आती है और इसी वजह से हम लोग इसको फॉलो अप करते रहेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए अल्फा डिफेंस। जय हिंद।